मध्य प्रदेश और राजस्थान में कोल्ड रिफ कफ सिरप पीने से 16 बच्चों की मौत। इस हवाले से जारी तहकीकात के बाद अब तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट ने 26 पन्नों पर मुश्तमिल जो रिपोर्ट पेश किया है वो हैरान कर देने वाला है। जांच की रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया गया है कि कांचीपुरम की दवासाज कंपनी सिरिसन फार्मास्यूटिकल्स के बने कोल्ड रिफ कफ सिरप में 48.6% डाइथिलीन या ग्लाइकोल मिला है, जो कि एक जहरीला केमिकल है। मजीद रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि फैक्ट्री में गंदगी, टूटी मशीनें और कोई सफाई का निजाम नहीं था। कुल मिलाकर दवा बनाने में 350 से ज्यादा उसूल तोड़े गए। तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट ने कंपनी के खिलाफ शो कॉल्स नोटिस जारी किए हैं। साथ ही कंपनी पर मुख्तलिफ दफात के तहत FIR दर्ज कराए गए हैं।